Now India can compete with China product. Correct. Now India can compete with China product because now the prices are same. And here, yahan se now a fair competition starts. Earlier there was no fair competition because in log to 50 rupees mein bech rahe, to in log ka hi jaane wala hai because of the lower price. See, we are developing countries, and developing countries ka generally mindset is always towards money and not the quality. Whereas developed countries में the thought process goes कि इसका quality नहीं, इसका quality ज़्यादा अच्छा है. But since we are developing countries, we would always look for a monetary advantage over qualitative advantage. So now that countervailing duty is applied on China, China will be at in par at competition with India. Okay, hence countervailing duty is applied so that the domestic industry is at par competition with the outside countries. Okay, so this is the best example I could give you for countervailing duties. Now, tariff surcharge. Sixth is tariff surcharge. Tariff surcharge is again an extra duty charged on the duties which are already applied. For example, agar maine kisi pe import duty laga diya hai aur wo particular year ke liye I want to earn more foreign exchange or more tax, what I'll do, I will start putting tariff surcharge also. Tariff surcharge is something extra, it is not compulsory. Agar bola hai to hi lagana hai, varna nahi lagana hai. So this is the optional duty. Import duty is not optional. You have to pay duties whatever you are importing. Export duty is not optional. You have to pay duty for exporting anything and everything. But tariff surcharge is optional. It depends on situation to situation, circumstances to circumstances. So tariff surcharge is nothing but additional duty on duty. So sixth is tariff surcharge. Seventh is anti-dumping duty. It is exactly the same. Anti-dumping duty. Now anti-dumping duty mein kya hota hai na? Anti-dumping duty is specially for the foreign country. So for example, consider we are USA. Okay, hum log khud USA hai. Now I have 100% capacity of a particular product, say for example chocolate. Okay, I have sold 70 of the product in my own market, that is in USA itself. Because I am US, here I am US, okay, do not forget. If I am US and I am selling chocolates in my own country, in local market at 70%, abhi mera baki ka 30% ka to demand hai hi nahi mere yahan. To main kya karungi? Ghar pe pada rahe, isse achha jitne mein bik raha hai bech do. If here I was selling it for say 2 rupees, if I was selling this particular product for 2 rupees, what I'll do in $2 to be precise. I am USA, I am selling a product in USA for $2. What I'll do in India, अभी मेरे पास ये 30 तो एक्स्ट्रा ही पड़ा है मेरे घर पे सड़ने से बेटर तो मैं इसको बेच दूँ कहीं पे जितना है उतना. व्हाट आई विल डू, आई विल सेल इट हियर फॉर से $0.5. कचरे के भाव में बेच दो, ऐसा बोलते ना, कचरे के भाव में बेच दो. दिस इज कचरे का भाव ओनली. मैं यूएसए में $2 में बेचती हूँ, यहाँ पे मैं $0.5 में बेचती हूँ. $0.5 इज कंसिडर 30 to 35 रुपीज. ओके, $0.5 इज 30 to 35 रुपीज. अ $2 प्रोडक्ट, इफ यू कन्वर्ट दिस $2 प्रोडक्ट, इट विल बी 120 रुपीज. 120 रुपीज का प्रोडक्ट मैं इंडिया में 30 to 35 रुपीज में बेचती हूँ. नाउ देर आर फ्यू चॉकलेट्स इन इंडिया विच आर सोल्ड एट 100 रुपीज. कॉम्पिटिशन हो गया, वापस कंपटीशन हो गया. अगर मेरे पास 30 और 35 रुपीस की फॉरेन चॉकलेट का ऑप्शन है, आई वुड ऑलवेज गो फॉर अ फॉरेन चॉकलेट इंस्टेड ऑफ इंडियन चॉकलेट्स.
ठीक है, वो लिंट्स आती है, टॉब्लेरॉन आती है, किसिस आती है, दीज आर दी फ्यू फॉरेन प्रोडक्ट्स. इफ दोज आई एम गेटिंग एट 30-35 रुपीज, वाई वुड आई गो एंड बाय 100 रुपीज का चॉकलेट, राइट? तो ये डिफरेंसिएशन हटाने के लिए एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाया जाता है. एंटी डंपिंग ड्यूटी, डंपिंग मतलब डंप कर देना, फेंक देना कचरे में, कचरे को डंप करते अपन, वील जस्ट डंप इट, अपन ऐसा बोलते हैं ना, वील जस्ट डंप इट. तो डंपिंग मतलब जो घर पे एक्स्ट्रा था उसको निकाल दो. तो यूएस वाले ने क्या किया, 30% का प्रोडक्ट घर पे एक्स्ट्रा था उसको सस्ते भाव में बाहर बेच दिया. दैट इज डंपिंग, द यूएसए इज डंपिंग. बट इफ यूएसए इज डंपिंग इट इन लेसर प्राइस, इट इज अफेक्टिंग माई होम कंट्री. हैंस टू कर्ब इट, to curb this dumping situation, India will put an anti-dumping duty penalty, monetary penalty, so that it will come in par with the Indian, it will come in par with the Indian products price. Okay, everybody understanding what I'm trying to say here? So this was the 7, that is anti-dumping duty. Then eighth is specific duties. Specific duties. Now there are few specific products जिस पे extra duty लगाना compulsory हो जाता है. May be for health reasons of our country, or may be for monetary reasons of our country, or may be for political reasons of our country. Specific duty लगाना वो particular specific product पे compulsory हो जाता है. The best example is tobacco. The best example is tobacco. We don't want tobacco to come in our country. ठीक है, बिकॉज इट इज क्रिएटिंग हेल्थ प्रॉब्लम्स, कैंसर वगैरह आता है यहाँ पे जस्ट बिकॉज ऑफ टबैको. सो वॉट वील डू, इफ समबडी इज इम्पोर्टिंग टबैको फ्रॉम आउटसाइड ऑफ द कंट्रीज, आई वुड पुट मोर स्पेसिफिक ड्यूटीज एंड आई विल मेक इट मोर कॉस्टली. तो अगर पहले वो 100% ऑफ द प्रोडक्शन का डिमांड करता था, just because more duty, I have applied more duty, at least if nothing else it would drop down to 50%, and this 50% will cause less damage to the health problems of the people in my country, right? So specific duty is on specific products. First one of the example is tobacco. Similarly with this also, with liquor also. अगर तुम बाहर से लिकर भी ला रहे हो तो भी वो आपको कॉस्टली पड़ेगा बिकॉज स्पेसिफिक ड्यूटी लगता है. देन स्पेसिफिक ड्यूटी. नाइन्थ इज एड वेलोरम ड्यूटी. एड वेलोरम ड्यूटी. नाउ एड वैलोरम ड्यूटी इज पुट ऑन द प्राइज ऑफ द प्रोडक्ट, प्राइज ऑफ द प्रोडक्ट एंड प्राइज और वैल्यू ऑफ द प्रोडक्ट. अच्छा, प्राइज और वैल्यू ऑफ द प्रोडक्ट मतलब कॉस्ट नहीं है, कॉस्ट नहीं, सेलिंग प्राइस पे ये पर्टिकुलर ड्यूटी लगता है. सेलिंग प्राइस पे मतलब इफ माई इफ एक्स प्रोडक्ट आई एम क्रिएटिंग इट फॉर 100 रुपीज, दैट इज कॉस्ट प्राइस. Then 50 is my profit and 150 is my selling price. Then 150 rupees पे ये ad valorem duty लगता है. Okay, so if the price of the product is increasing, the duty is also increasing. अच्छा, percentage same रहेगा, percentage same रहेगा. For example, if the ad valorem duty is applied at 10%, the percentage is going to be fixed. But if the price of the product or the value of the product is changing, the amount of this ad valorem duty will change. For example, earlier the product was for 150 rupees, or 10% ka ad valorem duty laga diya, to 15 rupees ka tujhe duty bharna padega. Hence my product would end up at 165 rupees.
Are you all understanding? 150 का तो मेरा selling price है, उस पे मैंने 10% का duty लगाया, which is 15 rupees. तो we I will end up at 165 rupees. What if I want to earn more money? If I want to earn more money, what I'll do? I'll increase my profit at 100 and now my selling price becomes 200. If my selling price becomes 200, the percentage of duty is going to remain the same, which is 10%. That is 200 ka 10% will be 20. Now I have to pay 220 rupees. Are we understanding? The percentage has been the same. Percentage same hai, but just because the value and price has differentiated, the value and price has changed because of the profit increased, my duty would also change. The amount of duty will change, the percentage of duty will not change. Okay, just make sure of this thing. Now, the last of the tariff barrier is combined and compound. Combined or compound. Combined or compound duty. What do you mean by combined or compound duty? The mixture of two duties will be applied on a particular product. Okay, the mixture of two duties will be applied on a particular product. It would also depend, the combination or compound of the duty would also would depend on the size of the product, weight of the product, nature of the product, etc. Okay, it can change on the characteristics of a product. It can change on the characteristic of the product. So these were the 10 tariff barriers. These were the 10 tariff barriers which you have to remember. Achha, now how will you remember? The mnemonic to remember this is, practice. The mnemonic to remember this is practice. There are 2 A and 2 C's. Okay, so P R A, then one more A, then C T I, there is one more S and E. Sorry, there are 3 C's. Okay, there are 3 C's. The mnemonic to remember is practice. You can just note it down and we'll take a, you can just note this down, the mnemonic is practice, and we'll take a break of 2 minutes and continue with the non-tariff barriers. Okay, so we finished with the tariff barriers part. Now there was a second part which is non-tariff barriers. Now as I said, tariff barrier is only related to the monetary matters. Matlab, paisa zyada bharo, penalty zyada bharo, aur phir tumko export karna hai, import karna hai, to karo. So tariff barriers mein kaisa hota hai? Ki penalty bhar ke bhi koi tumhare ghar pe माल लेके आ सकता है, या तुम ज़्यादा पैसा भर के भी बाहर माल भेज सकते हो. यू कैन एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट बाय जस्ट पेइंग द मॉनेटरी अमाउंट. सो इफ समबडी इज वेल्दी इनफ टू कैरी दैट पर्टिकुलर ड्यूटी, दैट इज कैरी दैट पर्टिकुलर पेनल्टी, देन देर इज नो ऑब्स्ट्रक्शन. ठीक है, टैरिफ बैरियर में पैसा भरो, अपना काम हो गया, ज़्यादा पैसा है ना, ठीक है तू ले ले, पर मेरा माल बाहर भेज या मेरा माल अंदर लेके आ, जो भी है, वॉट एवर इज द सिनेरियो. बट नॉन टैरिफ बैरियर में जो गवर्नमेंट बोलता है कंपल्सरीली आपको वही करना है, जो गवर्नमेंट बोलता है आपको कंपल्सरीली वही करना है, यू हैव नो अदर ऑप्शन. बिकॉज यहाँ पे कुछ पेनल्टी पे नहीं करनी है. यहाँ पे इफ द गवर्नमेंट सेज वी आर स्टॉपिंग द इम्पोर्ट ऑफ अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट, वी आर.
मतलब आप अभी इससे ज़्यादा पैसा भर के भी आप इम्पोर्ट नहीं कर सकते या ज़्यादा पैसा भर के भी आप एक्सपोर्ट नहीं कर सकते. नाउ देर आर राइट 11 टाइप्स ऑफ नॉन टैरिफ बैरियर्स. द की वर्ड आई हैव मेड इज ही स्लिप्ड इन डर्टी ग्राउंड क्विकली. ठीक है. सो द की वर्ड इज एच पी फोर टाइम्स डी जी क्यू. ओके. एच एस एल आई पी इज फोर टाइम्स डी जी क्यू. ठीक है. सो द फर्स्ट इज हेल्थ एंड सेफ्टी रेगुलेशंस. द फर्स्ट इज हेल्थ एंड सेफ्टी रेगुलेशंस. सो as the name says, to protect the health of our country's people and to make sure that they are safe enough, this particular non-tariff barrier is applied. ठीक है. तो health and safety of regulation मतलब क्या? To protect the health of the citizens. Now, if I want to protect the health of the citizens, अच्छा, this particular tariff barrier ना, generally 99% is used by developed countries. मतलब उन लोग इतने तो डेवलप हो चुके हैं कि अपनी खुद की नीड्स और वॉन्ट्स सेटिस्फाई कर सके. ठीक है. दे आर कॉल्ड एज डेवलप्ड बिकॉज दे कैन सेटिस्फाई देयर ओन नीड्स एंड वॉन्ट्स. इफ दे कैन सेटिस्फाई देयर ओन नीड्स एंड वॉन्ट्स दे कैन डू दिस. दे कैन अप्लाई अ हेल्थ एंड सेफ्टी रेगुलेशन ऑन अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट. ओके. सो जनरली 99% दीज आर अप्लाइड बाई द डेवलप्ड कंट्रीज लाइक USA, जापान, यूरोप एक्सेट्रा. USA है, जापान है, लंदन जैसी सिटीज है एक्सेट्रा. दीज आर दी डेवलप्ड कंट्रीज जो ये हेल्थ एंड सेफ्टी रेगुलेशन लगाएगी. नाउ दीज रेगुलेशंस आर मोस्टली अप्लाइड ऑन दी मेडिसिंस. मेडिसिनल प्रोडक्ट्स पे ये ज़्यादा एप्लीकेबल होता है. आपको पता है USA में अपन क्रोसीन खाते ना. अपने इंडिया में कुछ भी हो जाए, सर दर्द हो रहा है क्रोसीन खा लो, पैर दुख रहा है क्रोसीन खा लो, पीठ दुख रही है क्रोसीन खा लो, कुछ भी हो जाए ना, ऑलमोस्ट सब घर पे क्रोसीन और कॉम्बीफ्लेम ये दोनों दवाइयाँ रहती है. ठीक है. एटलीस्ट मेरे घर पे तो रहता है क्रोसीन और कॉम्बीफ्लेम. कुछ भी हो रहा है पूरे बॉडी पार्ट में, जस्ट हैव वन टैबलेट एंड गो टू स्लीप. ओके. यू नो क्रोसीन एंड कॉम्बीफ्लेम आर बैंड इन डेवलप्ड कंट्रीज. क्रोसीन और कॉम्बीफ्लेम USA में अवेलेबल नहीं है, वहाँ पे बैन है. बिकॉज वो नींद देता है. नींद देता है मतलब इट इज़ अ काइंड ऑफ स्लीपिंग पिल. Right, and if it is a kind of sleeping pill, if you have 10 crocines together, you will sleep forever. ठीक है. सो दैट इज नॉट हैपनिंग इन डेवलप्ड कंट्रीज. सो डेवलप्ड कंट्रीज हैज बैंड, दे हैव बैंड फ्यू दीज काइंड ऑफ प्रोडक्ट्स. फॉर एग्जाम्पल क्रोसीन. US में क्रोसीन अवेलेबल नहीं है और आप यहाँ से क्रोसीन लेके भी नहीं जा सकते. इफ मतलब एक दो पैकेट बैग में डाल के लेके गए तो बात अलग है, बट वो पीके मूवी की तरह वो इतनी सारी बैटरीज लेके जाता है, वैसा अ बैग फुल ऑफ क्रोसीन यू कांट टेक इट बिकॉज इट इज बैंड देयर. ओके. सो दैट इज नॉट पॉसिबल. सो दिस इज वन ऑफ द बेस्ट एग्जांपल आई कुड कम अप विथ व्हेन इट कम्स टू हेल्थ एंड सेफ्टी रेगुलेशंस मोस्टली अप्लाइड बाय डेवलप्ड कंट्रीज. यहाँ इंडिया में ऐसा कुछ नहीं होता. देन सेकेंड इज सब्सिडीज. नाउ सब्सिडीज मीन्स फाइनेंशियल कॉन्ट्रीब्यूशन गिवन बाय द गवर्नमेंट. सब्सिडीज मीन्स फाइनेंशियल कॉन्ट्रीब्यूशन गिवन बाय द गवर्नमेंट
to its own country. For example, if USA wants to export a particular product and USA government wants to encourage USA, they will give subsidy. सब्सिडी इज अ काइंड ऑफ एनकरेजमेंट इन फिनेंशियल फॉर्म. मतलब क्या करेंगे उन लोग, बोलेंगे हाँ तुझे एक्सपोर्ट करना है ना, चल तुझे 10% ड्यूटी की जगह मैं 2% ड्यूटी में ही एक्सपोर्ट करा देता हूँ, यू एक्सपोर्ट इट. तो क्या होगा, इसको ड्यूटी कम लगने लग गई. अगर 100 rupees का प्रोडक्ट है, इंस्टेड ऑफ 10 rupees ऑफ ड्यूटी ही विल पे 2 rupees ऑफ ड्यूटी. मतलब कितने रुपीज का फायदा हो गया उसको, 8 rupees का फायदा हो गया अगर यूएसए बेच रहा है. तो इंडिया क्या करेगा, इंडिया को नहीं चाहिए कि ये एक्सपोर्ट हो, ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट इंडिया में आए. तो इंडिया क्या करेगा, सब्सिडीज के नाम पे उसको जितना बेनिफिट हुआ था ना, उतनी ड्यूटी मांग लेगा उससे. वो क्या बोलेगा, हाँ तुझे 8 rupees का फायदा हुआ है ना, एक काम कर, यू पे दैट 8 rupees एंड देन एक्सपोर्ट इन इंडिया, एटलीस्ट बी एट पार इफ नथिंग एल्स. ठीक है, सो सब्सिडीज इज अ काइंड ऑफ नॉन टैरिफ बैरियर विच one can impose. So the second is subsidy. So H is done, S is done. Now L is license and permit. लाइसेंस एंड परमिट. अच्छा, लाइसेंस एंड परमिट मतलब अगर मुझे कुछ चीज़ें एक्सपोर्ट करनी है तो स्पेसिफिक प्रोडक्ट पे ही लाइसेंस और परमिट लगेगा. स्पेसिफिक प्रोडक्ट मतलब द बेस्ट एग्जाम्पल इज आर्म्स एंड एम्यूनेशन. अगर वहाँ से तुमने पिस्टल मंगवाई है तो वो पिस्टल पे पहले तो लाइसेंस लगेगा, उसका परमिट लेना पड़ेगा, परमिशन लेना पड़ेगा, लाइसेंस लेना पड़ेगा इफ़ आई वॉन्ट टू कॉल फॉर पिस्टल्स. ओके, सो दिस बिकम्स अ टाइप ऑफ टैरिफ बैरियर बिकॉज इट टेक्स अ वेरी लॉन्ग टाइम इन पॉलिसीज एंड प्रोसीजर. सारा पेपर वर्क करने में बहुत टाइम चला जाता है. सो फॉर एग्जाम्पल, इफ ऑन 1st of January आई हैव ऑर्डर्ड से 100 pistols, तो ये लाइसेंस और परमिट लेने में ही उसको 1.5 महीना चला जाएगा. आई थिंक मार्च के पहले तो ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट यहाँ आने से रहा या यहाँ से जाने से रहा. ओके, सो लाइसेंस एंड परमिट एक्ट एज अ नॉन टैरिफ बैरियर. इट डिलेज द टाइम ऑफ प्रोडक्ट विच यू कैन इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट. ओके, सो लाइसेंस एंड परमिट. Then, fourth is inspection. Inspection. If I am exporting a particular product, अगर USA ने बोला है कि मुझे एक कोल्ड क्रीम चाहिए जिसमें एक्स वाई और जेड ये केमिकल्स नहीं होने चाहिए उसमें. डू नॉट पुट दीज केमिकल्स इन दैट कोल्ड क्रीम एंड सेंड मी, मेक दिस कोल्ड क्रीम इन योर कंट्री एंड एक्सपोर्ट मी दिस पर्टिकुलर कोल्ड क्रीम. इफ यूएसए इज आस्किंग मी टू सेंड दिस एंड आई डू नॉट डू इट एज डिमांडेड वाइल इंस्पेक्शन, दे विल कम टू नो कि अच्छा ये सारी चीज़ें नहीं थी. सो इंस्पेक्शन विल टेक टाइम. ऐसा तो नहीं है कि वो कोल्ड क्रीम देख के ही पता चल गया कि एक्स वाई और जी केमिकल उसमें है कि नहीं है, राइट? सो दे विल टेक टाइम टू इंस्पेक्ट दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट. नाउ इट इज नॉट जस्ट अबाउट द पुटिंग ऑफ केमिकल्स, इट इज नॉट जस्ट अबाउट क्वालिटी. दिस इज आई एम टॉकिंग अबाउट क्वालिटी, इट इज अबाउट क्वान्टिटी ऑल्सो. अगर 1000 products मंगवाए हैं और 1000 products में से 900 products ठीक है, बट 100 products की ऑलरेडी एक्सपायरी हो चुकी है. इफ दोज 100 products आर एक्सपायर्ड, विल दिस पर्टिकुलर कंट्री टेक दैट पर्टिकुलर कंसाइनमेंट? नो, दे विल नॉट. हेंस इंस्पेक्शन विल टेक टाइम एंड इफ इंस्पेक्शन इज टेकिंग टाइम, इट इज अगेन अ टाइप ऑफ नॉन टैरिफ बैरियर. ठीक है, सो दैट is creating a problem. So inspection, then L is done, I is done, 4P, fifth, product classification. Product
क्लासिफिकेशन. अच्छा अभी क्या होता है ना, कस्टम ड्यूटीज, एक्सपोर्ट ड्यूटीज, ये सारी ड्यूटीज, ये सारे एक्ट्स में क्या होता है, योर प्रोडक्ट इज क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ देयर नेचर, द कैरेक्टरिस्टिक एंड द प्रोडक्ट्स, द रॉ मटेरियल्स यूज्ड इन इट. ठीक है, तो प्रोडक्ट क्लासिफिकेशन में द प्रोडक्ट इज क्लासिफाइड इनटू डिफरेंट ग्रुपिंग्स, दे आर गिवन डिफरेंट परसेंटेजेस ऑफ ड्यूटी. हर प्रोडक्ट के लिए अलग ड्यूटी लगाया जाता है. सो फॉर एग्जांपल, इफ आई कंसिडर कार, ठीक है, तो कार का ग्रुपिंग कैसे होगा, पहले तो व्हीकल होगा, ठीक है, व्हीकल में हैवी व्हीकल होगा, लाइट व्हीकल होगा, हैवी व्हीकल में आएगा ट्रक या फिर मे बी अ ट्रैक्टर, ओके, बिकॉज ट्रैक्टर इज ऑल्सो कंसिडर्ड अ व्हीकल ओनली. लाइट व्हीकल्स में क्या आएगा, कार आ सकता है, स्कूटर आ सकता है, साइकिल, बाइसिकल आ सकती है. अच्छा, कार में भी क्या ग्रुपिंग होगा, एक विथ गियर वाला कार, एक विदाउट गियर वाला कार हो सकता है. सो ये सारे अलग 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 ग्रुपिंग्स पे अलग अलग परसेंटेजेस ऑफ ड्यूटी लगेंगे. सो फॉर एग्जांपल, यहाँ पे 10% लग रहा है, यहाँ पे 11% लग रहा है, यहाँ पे से 6% लग रहा है, यहाँ पे 6.5% लग रहा है, यहाँ पे 8% लग रहा है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, करेक्ट. सो यू हैव टू वेरी स्पेसिफिकली क्लासीफाई योर प्रोडक्ट, ठीक है. देर कैन बी आर्ग्यूमेंट्स ऑल्सो. जैसे कि अभी मैंने दो दिन पहले देखा, एसी बाइक निकला है, एसी बाइक मतलब जिसमें एयर कंडीशन है वैसा बाइक, इंडिया में ही देखा है मैंने, किसी के पास देखा था, बंद बाइक था, इतना बड़ा, ऑब्वियसली वन सीटर एसी बाइक. सो हाउ विल यू डिस्टिंग्विश दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट, बिकॉज एसी लगा है तो वो तुम कार भी गिन सकते हो, पर ये तो बाइक है, मतलब टू व्हीलर है, ठीक है. तो इस पे आप आर्ग्यूमेंट कर सकते हो, इफ आई एम एन एक्सपोर्टर आई विल ऑलवेज वॉन्ट लेस नंबर ऑफ ड्यूटी ऑन दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट, एंड द डिपार्टमेंट एंड द गवर्नमेंट इज ऑलवेज वॉन्ट अ हायर नंबर ऑफ ड्यूटी. सो प्रोडक्ट क्लासिफिकेशन बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट एंड बिकम्स अ लिटिल ट्रिकी एंड क्रिटिकल ऑल्सो, विच क्रिएट्स अ नॉन टैरिफ बैरियर. ओके, इट इज नॉन मॉनिटरी, ठीक है. Fifth is product classification, then product standards. अभी मैंने पहले ही बताया था inspection के वक्त, if your product standards are not meeting, USA ने जो order किया था और आपने जो भेजा है उसके standards match नहीं कर रहे हैं, तो they will send back the full consignment and India will be at loss because India can't export that particular thing. अभी ही इंडिया से मैंगोज एक्सपोर्ट हुए थे और पूरा का पूरा कंसाइनमेंट ऑफ 4,500 बॉक्सेस ऑफ मैंगोज केम बैक, वो वापस आ गए क्योंकि दे वर नॉट मीटिंग द स्टैंडर्ड्स. अच्छा, वाई दे वर नॉट मीटिंग द स्टैंडर्ड्स, क्योंकि अभी मैंगो का सीजन है ही नहीं. मार्च में एक्चुअल अच्छे मीठे आम मार्च में आते हैं, तो फेब्रुवरी में कैसे मिले, ऑब्वियसली दे आर ग्रोन विद द हेल्प ऑफ पाउडर, पाउडर मतलब केमिकल्स यूज करके उसको बनाया है, और तुम अगर नेचुरली उसको ग्रो होने नहीं दे रहे हो, मतलब वो मीठे नहीं होने वाले हैं, दे आर नॉट गोइंग टू बी एज स्वीट एज एक्चुअल मैंगो इज, करेक्ट. सो दे हैव सेंट बैक दोज 4,500 बॉक्सेस ऑफ मैंगो, एंड हेंस इंडिया में अगर आप अभी आम लेने जाओ काफ़ी सस्ते हैं, बिकॉज द एक्सपोर्ट कंसाइनमेंट जो भेजा था वो वापस आ गया अभी, वो बिगड़ने से पहले. इट इज़ अ पेरिशेबल आइटम, पेरिशेबल आइटम मतलब जल्दी पेरिश हो जाता है, जल्दी ख़राब हो जाता है. सो दे हैव टू सेल दोज बॉक्सेस इमीजिएटली, टू सेल दोज बॉक्सेस दे हैव टू पुट द लेसर सेलिंग प्राइस. ओके, सो इफ यू राइट नाउ गो एंड बाय दोज मैंगोज, दे विल गिव यू द सेम मैंगोज ऑफ लोअर स्टैंडर्ड एट लोअर प्राइस. Okay, so if you are going to buy the mangoes right now, do not buy it. They are not going to taste as tasty as you will get it in March or April, right? So product standards, that also obviously behaves a non-tariff barrier. Seventh point.
packaging, labeling and marketing. Packaging, labeling and marketing. अच्छा, packaging, labeling and marketing differs from country to country. सबके rules and regulations when it comes to packing, labeling and marketing is different. ठीक है, हम लोग के यहाँ powdered milk ये ज़्यादा इंडिया में नहीं बिकता, ये अब्रॉड में बिकता है पाउडर्ड मिल्क. ठीक है, टू प्रिजर्व दिस पाउडर्ड मिल्क यू नीड मिनिमम ऑफ 3 layers अबाउ इट. 3 layers का पैकिंग कंपलसरी हो जाता है, ये मिनिमम है. 3 layers का पैकिंग इज मिनिमम लेयर्स यू हैव टू पुट फॉर अ पाउडर्ड मिल्क प्रोडक्ट. ठीक है, नाउ पाउडर्ड मिल्क अगर आपको बाहर भेजना है, आपको एक्सपोर्ट करना है, और यूएसए में तो उन लोग आई थिंक 5 layers तक रखते हैं. So if you want to export it to USA, you have to pack it, label it and market it as per their rules and regulations. Okay, so aap 3 layers se kaam nahi chalega, you have to put a 5 layers of packing on that particular product of powdered milk. Right, so packing, labeling and marketing also differs from places to places where you have to export and not. So it will change your basic packing, labeling and marketing process. Hence, it behaves a non-tariff barrier for us. Then, product specification. What is product specification? Again, it is the same thing. If USA wants you to write कि ये particular product में कितना fat content है, कितना carbohydrates है, carbs बोलते हैं उसको, कितना carbs content है, कितना से vitamin है, ये सब आपको लिखना पड़ता है. If you go abroad, वहाँ के हर एक product में ये सारी चीज़ें लिखी होगी, fat content 2%, carbs content 1%, vitamin content 8%, etc. Okay, you also have to mention the amount of things used in that particular product. For example, if you are selling chips, अगर आप वहाँ पे बालाजी बेचते हो तो बालाजी के ऊपर सब लिखा होना चाहिए कि कौन सा टाइप का पटैटो यूज़ किया था, देन कितनी मिर्ची यूज की थी, द अमाउंट ऑफ मिर्ची दे हैव यूज, चिली दे हैव यूज, द अमाउंट ऑफ सॉल्ट यू हैव यूज, विच ऑयल यू हैव यूज टू फ्राई इट, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. ठीक है, सो प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. यू हैव टू स्पेसिफाई वॉट ऑल थिंग्स आर देयर इन दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट विच डिफर्स फ्रॉम कंट्री टू कंट्री. सो अगेन दिस टेक्स मोर टाइम टू सेल दैट थिंग इन आउटसाइड मार्केट, एंड अगेन इट बिकम्स अ टाइप ऑफ नॉन टैरिफ बैरियर. द 4 P's आर डन. देन डी इज डॉक्यूमेंटेशन. As I said, these are the lengthy processes. अभी ये सब करने में कितना टाइम जाता है, द मोर द टाइम यू आर वेस्टिंग ऑन दिस योर प्रोडक्ट इज एक्सपायरिंग सून. सो अगेन डॉक्यूमेंटेशन इज टेकिंग योर लॉट ऑफ टाइम एंड इट इज एक्टिंग एज अ नॉन टैरिफ बैरियर. इट इज क्रिएटिंग अ बैरियर फॉर यू ना. डॉक्यूमेंटेशन नहीं होता तो 2 दिन में माल वहाँ पर पहुँच जाता, 2 days. But just because I have to document it, I am at least taking 5 to 6 days to send my particular product. So it is costing me, and hence it is a non-tariff barrier. Then it's government procurement and state trading. Government procurement and state trading. अच्छा, अभी क्या होता है, एज मैंने अभी पहले बताया यहाँ पे लाइसेंस एंड परमिट में, इफ आई एम सेलिंग आर्म्स एंड एम्यूनेशन, अगर मैंने RDX मंगवाया है, ठीक है, RDX इज अ टाइप ऑफ केमिकल बाय द वे, इफ आई हैव, बट इट इज अ डिस्ट्रक्टिव केमिकल, हेंस इट नीड्स लाइसेंस एंड परमिशन. नाउ इफ आई हैव कॉल्ड फॉर RDX,
आई एम नॉट गोइंग टू, आई कांट बाय, मी बीइंग एन इंडिविजुअल, मुझे आज सुबह मन हुआ मुझे आरडीएक्स खरीदना, आज मैं आरडीएक्स इंपोर्ट करती हूँ, कांट डू दैट. गवर्नमेंट विल बाय इट फॉर यू बिकॉज दिस इज अ रिस्की प्रोडक्ट यू आर इम्पोर्टिंग. सो गवर्नमेंट विल बी अ पार्टी टू द ट्रांजेक्शन एंड नॉट यू. इफ आई वॉन्ट टू बाय इट, आई हैव टू गिव द एप्लीकेशन सेइंग व्हाई आई नीड ऑल दिस एंड देन ओनली आई कैन बाय इट फ्रॉम गवर्नमेंट एंड नॉट एनी थर्ड पार्टी. करेक्ट. अच्छा, ये आरडीएक्स ना जनरली माइंस पे यूज होता है. जहाँ पे माइनिंग होता है ना वहाँ पे दे हैव टू ब्लास्ट. इफ दे ब्लास्ट देन ओनली दे कैन गो इनसाइड एंड चेक वेदर अ पर्टिकुलर मटीरियल और अ पर्टिकुलर मिनरल इज अवेलेबल और नॉट. ठीक है, तो माइनिंग माइनिंग जहाँ पे होता है वहाँ पे जो आरडीएक्स यूज होता है दैट यू हैव टू बाय इट फ्रॉम द गवर्नमेंट. बट दीज काइंड ऑफ थिंग्स यू कैन नॉट buy it individually, so you have to keep government in the loop. If you are keeping government in the loop, so if this is USA, this is me, you have to keep government in the loop. And if government in the loop, obviously government becomes directly or indirectly a party to the transaction. ठीक है, तो government ही मेरा client हो गया, मेरा customer हो गया. ठीक है, सो इन कंट्री लाइक कम्युनिस्ट कंट्री, कम्युनिस्ट कंट्री मतलब जहाँ पे गवर्नमेंट का राज होता है, जो गवर्नमेंट बोले वही करने का. सी वी आर अ डेमोक्रेटिक कंट्री, तो यहाँ पे लोगों के क्या विचार है दैट इज ऑल्सो टेकन इंटू कंसिडरेशन. वी हैव अ डेमोक्रेसी टू स्पीक टू से, बट इन कंट्रीज लाइक चाइना गवर्नमेंट डिक्टेट्स. जहाँ पे गवर्नमेंट डिक्टेट करता है उसको कम्युनिस्ट कंट्री बोलते हैं. ठीक है, तो अगर चाइना को कुछ खरीदना है तो गवर्नमेंट विल बाय इट एंड नॉट एनी इंडिविजुअल. ठीक है, सो दैट बिकम्स अ प्रॉब्लम. जहाँ पे गवर्नमेंट पिक्चर में आ जाती है थोड़ा गड़बड़ तो होने वाला है बॉस. ठीक है, सो दैट बिकम्स अ टाइप ऑफ नॉन टैरिफ बैरियर. एंड द लास्ट एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज कोटा सिस्टम. कोटास, now what do you mean by quotas? Quota मतलब एक particular grouping दे दिया है आपको, एक particular segment बना दिया है. ठीक है, quota मतलब वो. now there are three kind of quotas. first is absolute quota. what do you mean by absolute quota? absolute quota is fixed quota. फिक्स्ड कोटा मतलब अगर गवर्नमेंट ने बोला है कि इन अ होल फिनेंशियल ईयर, इन अ होल फिनेंशियल ईयर, फिनेंशियल ईयर इज नथिंग बट फर्स्ट अप्रैल टू 31st मार्च, दैट इज अ फिनेंशियल ईयर. द गवर्नमेंट विल से दैट इन दिस फिनेंशियल ईयर यू कैन ओनली इम्पोर्ट, यू कैन ओनली इम्पोर्ट से 1000 किलोग्राम्स ऑफ गोल्ड. इससे ज़्यादा गोल्ड आप ये साल में इम्पोर्ट नहीं कर सकते. तो पूरे इंडिया में ये पर्टिकुलर लिमिट एप्लीकेबल हो जाएगा. द डे इट रीचेस 1000 crore, आफ्टर दिस यू कैन नॉट इम्पोर्ट. कुछ भी हो जाए, आप कितना भी पैसा भर लो, यू कैन नॉट इम्पोर्ट बिकॉज गवर्नमेंट हैज़ गिवन यू अ फिक्स्ड कोटा, एन एब्सोल्यूट कोटा. ओके, सो दिस इज अ नॉन टैरिफ बैरियर रिस्ट्रिक्शन. कितना भी पैसा भर लो, डबल भर लो, ट्रिपल भर लो, गवर्नमेंट विल नॉट अलाउ यू टू बाय अ सिंगल ग्राम ऑफ गोल्ड आफ्टर 1000 केजीज ऑफ गोल्ड यू हैव रीच दैट पर्टिकुलर लिमिट. ओके, सो दैट इज एब्सोल्यूट कोटा. द सेकेंड इज टैरिफ कोटा. टैरिफ कोटा क्या होता है? जैसे जैसे द नंबर ऑफ quantity, the number of times the export is increasing, the percentage will also increase. Tariff quota. मतलब अगर first time आपने 1000 kg, 1000 TV sets बेचे तो आपको 10% लगा. सेकेंड टाइम अगर सॉरी इम्पोर्ट किए तो आपको 10% लगा. देन यू आर इम्पोर्टिंग से जस्ट 2 TV, they will charge you 11%. See, they are increasing it. Why they are increasing it? Because make in India and use it na. Why you want to import it? If you are importing, you are utilizing the foreign exchange. So to curb that, they are saying the more number of times you import a particular product, we will start increasing your
particular duty. Okay, and the last is voluntary quota. Last is voluntary quota. Now, voluntary quota is divided into unilateral and bilateral. Voluntary quota matlab you are entering into an agreement. Entering into an agreement matlab ek deal bana rahe ho. Kiske saath? Obviously, ek to khud ki country rahegi, local country, that is India. The second country would be, say, consider Japan. Or USA, or China, or Europe, anything, consider anything. For example, if we take India is entering into a contract with Japan. So, if it is a unilateral contract, unilateral agreement, usme kya hoga? India will say that we will export you X number of computers, for example, and you will take it from us at Y amount only. This they have fixed, this they have entered into an agreement. So Japan kya karega? Hamesha jabhi bhi India se computers lega, wo itne number of computers lega at this amount only, since they have entered into an agreement. This is unilateral agreement, that is one-sided hai na. सिर्फ इंडिया ही बोल रहा है कि मैं कितना बेचूंगा और क्या बेचूंगा, जापान कुछ नहीं बोल रहा है. सिमिलरली बायलैटरल अग्रीमेंट इज टू साइडेड अग्रीमेंट. ऑब्वियसली बायलैटरल इज टू साइडेड, मतलब जापान बोलेगा ठीक है मैं तेरे से कंप्यूटर लेता हूं, इंडिया कंप्यूटर बेच रहा है तो जापान बोलेगा ठीक है आई विल टेक कंप्यूटर फ्रॉम यू, इन रिटर्न यू हैव टू टेक कार्स फ्रॉम अस. जापान विल से इन रिटर्न यू हैव टू टेक कार्स फ्रॉम अस एट एक्स वाई जी अमाउंट. ठीक है, तो ये एक अग्रीमेंट हो गया. नाउ एवरी टाइम इंडिया विल सेल कंप्यूटर्स टू जापान एंड जापान विल सेल कार्स टू इंडिया एट अ फिक्स्ड प्राइस वॉट एवर दे हैव एंटर्ड इनटू. ठीक है, सो दीज वर द टाइप ऑफ नॉन टैरिफ बैरियर्स. We finished, there are 11, health and safety regulation, subsidies, license and permit, inspection, product classification, product standards, then packing, labeling and marketing, product specification, documentation, government procurement and state trading, and the 11th is quotas. There are three kind of quotas: absolute quota, tariff quota and voluntary quota. Voluntary quota is again divided into unilateral agreement and bilateral agreement. You can note this down and then we can continue with other stuff in the next lecture.